हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं। हमने फिर से आपके लिए लैब केयर का वापस इसका रिव्यू लेकर आए हैं। ये जो लैब केयर का हमने आपको एक बार और इसकी हमने वीडियोस दिखाई थी आपको शॉप में से। अब हम इसको बाहर से आपको अच्छे से दिखा देते हैं। तो हमने ये बुक किया हुआ था लैब केयर का, मतलब हमने दुकान से इसे लिया और ये इसकी जो वारंटी है हमें 1 साल की मिली है। और इसके ब्रांड एम्बेसडर जो हैं वो मनीष पॉल हैं। ऑल इंडिया 12 मंथ्स की ये वारंटी है और होलसेल में इसकी हमें प्राइस पड़ी केवल 250 रुपये में। अगर आप मनीष मार्केट में जाएंगे तो ये आपको 250 रुपये मिलेगा और आप इसे दुकान में परचेस करेंगे तो ये 599 रुपीज़ यानी 600 रुपीज़ का आपको मिलेगा। उसकी 1 साल की वारंटी है और इसका जो सर्विस सेंटर है वो है आपका ग्रैंड रोड में जाएंगे तो आपको इसका सर्विस सेंटर भी मिल जाएगा लैब केयर का। यहाँ पर मैं गया हुआ था और सर्विस सेंटर काफ़ी अच्छे हैं और बहुत अच्छी तरह से ये ट्रीट करते हैं। और इनका जो प्रोडक्ट है वो बहुत अच्छा लगा मुझे, क्योंकि इसके पहले मैंने लिया हुआ था, डेल का लिया हुआ था। वो करीबन आपको मैं भी दिखा देता हूँ। मैंने एक डेल का लिया हुआ था और ये देखिए मैंने आपको ये भी दिखा रहा हूँ। मैंने डेल का लिया हुआ था और ये मेरा बहुत जल्दी ख़राब हो गया। और क्योंकि इसके पहले का जो भी मैंने डेल का जो लिया हुआ था कीबोर्ड, तो वो बहुत लंबा टाइम तक चला, लेकिन ये जो वायरलेस वाला था ये जल्दी ख़राब हो गया डेल का। तो इसके वजह से मैंने सोचा कि अब मैं वायर वाला लूँगा, क्योंकि वायर वाला में क्या बैटरी डालने की भी टेंशन नहीं होती और इसे हम डायरेक्टली USB में हम जब इसके कनेक्ट करते हैं तब ये चालू हो जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका ब्रांड यहाँ पर लगा हुआ है लैब केयर और सारे बटन्स को आप देख सकते हैं। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, नॉर्मली है, अच्छा है। 250 रुपये में आप यूज़ इसे अच्छे से कर सकते हैं। अगर 1 साल भी चल गया तो आपका पैसे वसूल है, क्योंकि मैंने इसे डायरेक्ट होलसेल की दुकान पे मैंने इसे परचेज़ किया तो ये मुझे सस्ते में पड़ा और काफ़ी ये अच्छे में पड़ा। तो ये लैब केयर है और इसकी 1 साल की वारंटी है। और ये जो इसका मैन्युफैक्चर है वो इंडिया है, लेकिन प्रोडक्ट के ऊपर जो लिखा हुआ आप देख सकते हैं। और इसका जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो भिवंडी में है और ये चाइना प्रोडक्ट है लैब केयर। यहाँ पे चाइना भी दिखा हुआ है, मेड इन इंडिया में से नहीं मान सकता क्योंकि ये चाइना का प्रोडक्ट है लैब केयर। अल्फ़ा USB कीबोर्ड LKB211 इसका जो मॉडल नंबर है ये वो है। तो लैब केयर का ये कीबोर्ड है और बहुत ही अच्छा है, कंफर्टेबल है, स्पील प्रूफ है, UV कोटेड कीज़ है और स्लिम डिज़ाइन है इसका, ठीक है। और इस पर मनीष पॉल की यहाँ पे सिग्नेचर भी है। इनके सिग्नेचर से मुझे कोई लेना देना नहीं, इनसे कोई लेना देना है। तो बहुत अच्छा ये प्रोडक्ट है और यहाँ पे लिखा हुआ है कि इन्होंने 20 मिलियंस प्रोडक्ट को सोल्ड किया हुआ है, 20 मिलियन से ज़्यादा, ठीक है। ये यूनिवर्सल सीरियल USB जो इसका केबल है वो भी आप इसे देख सकते हैं और इस केबल की क्वालिटी भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ और इसका बैकग्राउंड भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके पीछे कैसा दिखता है। ये आप इसके पीछे भी देख सकते हैं कि इस पे कैसा है। तो इसके पीछे भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि ये कैसा है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं आप इसमें देख सकते हैं। वायर इसका उतना वो नहीं है, मतलब ठीक है, ठीक ठाक वायर है। अगर आप मार्क करेंगे तो वायर पे मार्क आ जाएगा। ये देखिए वायर पे इसका मार्क आ जाएगा। वायर इतना इसका खास नहीं है, क्योंकि नॉर्मली ऐसा मुझे लगता है ना, वायर जो इसमें कोई इतना मुझे दम नहीं लगा इसके वायर में। और मैं आपको इसको इसका USB वो निकाल के दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये इसका USB पोर्ट है। तो मैं आपको जेन्युइनली इसका रिव्यू बता रहा हूँ, मैंने आपसे कुछ भी छुपाया नहीं। देखिए मैंने आपको बता दिया है, मैंने एक भी चीज़ आपको नहीं छुपाऊंगा आपसे पूरा डेफिनेटली इसको खुलकर बातें करूंगा। इसकी कॉस्ट मुझे होलसेल की दुकान पर पड़ी है 250 रुपये में। अगर आप मनीष मार्केट में जाएंगे, जो शॉप है वहाँ पर उसका नाम श्री है, श्री आप जाएंगे श्री मोबाइल में, मनीष मार्केट चर्च गेट में, CST में मनीष मार्केट में जाएंगे, श्री की दुकान पे जाएंगे, लैब केयर का आपको आएगा 250 रुपये में पड़ेगा। ये भाव आगे पीछे होता है, 5-10 रुपये आगे पीछे होता है, लेकिन आपको अच्छा ये प्रोडक्ट मिल जाएगा और काफ़ी मुझे स्मूथ लगा। इसका बटन सब कुछ मुझे बहुत अच्छा लगा। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। जो क्वांटम का था वहाँ पे करीबन उसका प्राइस 450 रुपये था और भी ब्रांड थे अलग अलग, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं ये लैब केयर है, इसका बहुत अच्छा इस समय मार्केट में चल रहा है। और मैं आपको एक और बात बताऊं, जब इसका सर्विस सेंटर पे गया तो मैंने भी देखा कि बहुत अच्छा वो सर्विस सेंटर में ये दे रहे थे। आप महंगा नहीं ले सकते, आप सस्ते में भी आप अपना काम चला सकते हैं और काफ़ी अच्छा है प्रोडक्ट है।
तो दोस्तों आपको ये कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और 250 रुपये में ये जो कीबोर्ड मैंने आपको दिखा दिया है केवल 250 रुपीज़ में लैबकेयर का होलसेल प्राइस में इसका जो प्राइस मुझे पड़ा केवल 250 रुपये में पड़ा। और काफ़ी अच्छा कीबोर्ड से आप यूज़ कर सकते हैं। जो स्मूथली बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं उनके लिए तो ये बहुत बेटर है, कम प्राइस में अच्छा। दुकान में लेने जाएंगे आप इसे तो आप करीबन ये 600 रुपये में पड़ेगा केवल 600 रुपीज़ में। देखिए मैंने आपको पूरा खुलकर बताया। और जो मैंने दुकान पर लिया था ये इसका प्राइस था केवल 250 रुपये में। मतलब सोचिए कि अगर वो भी कमा रहे हैं तो कितने रुपए में आ रहा होगा। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। और हम आपको कुछ और प्रोडक्ट से भी रूबरू कराएंगे, और भी प्रोडक्ट से हम दिखाएंगे कि उसके बारे में उसका क्या है, कैसा क्या अंदर है। क्योंकि इतना मुझे नॉलेज नहीं है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कि उसकी सारी चीज़ें यूज़ करने के बाद ही सारी चीज़ें पता चलती हैं कि उस चीज़ का प्रोडक्ट का उसका क्या मतलब आगे चल के क्या रिजल्ट आ रहा है। कोई भी चीज़ उसमें थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों। तो चलिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, अलविदा, टेक केयर।